केज में बंद कर दिया। ये देखिए चूजा बाहर आ गया। ये खुद ब खुद बाहर आ गया। इनके भी अंडे वगैरह उठा लेते हैं फिर। ये देखें आगे भाई, ये देखें सारे बच्चे आगे भाई। इनके भी अंडे वगैरह चेक कर लेते हैं। एक ही दिया अभी तक। उधर घूम फिर गई उधर। ये भी इधर देखने लगे। फिर अंदर चले गए। ये देख दोनों ही आगे बैठ। इन मुर्गे भी खोल देते भाई। ये परे अंडे इनके, ये उठा लेते। ये देख ये देखिए ग्रीन फूड लाए थे हम। ये रैबिट को डाल दे, ये मुर्गे को डाल देते। ये देखिए सारे पास आ गए। ये देखें सब ने खाना शुरू कर दिया। ये बाकी का रैबिट को डाल देते। ये देख ये देखिए पैरेट भी खाने लग गया।
ये एक आगे इधर बैठ के चुका है, ये देख। आगे नीचे ये देख। ये देखिए, ये भी तोता देखने लग गया। एक मुझे देख के वो अंदर चल गया उधर। इनको दाना वगैरह थोड़ा और डाल देते हैं। ये देख। बाकी के रैबिट ये देखें इधर आके बैठ चुके हैं। एक वो ऊपर बैठा हुआ, ये देख। ये देखे, सब ने खा पी लिया, अब अपने अपने केज में जा रही है। ये भी अपने अंडों पे बैठ गई, देख। ये देख। देखे, मुर्गे भी अपने केज में चल गए, रैबिट भी अपने केज में आ गया, देख। ये देखिए, इनके केज में चल गए, उधर उधर से जाने की कोशिश कर रहे हैं अपने केज में। ये दरवाज़ा बंद किया था मैंने, ये देखिए खोल देता हूँ। ये देख, ये खुद ही निकल आएंगे बाहर। ये देखिए कैसे कोशिश कर रहे हैं उधर जाने की, ये देखिए। ये देखिए निकल आए भाई। ये देखिए चले गए अपने केज में। ये देख, ये नहीं कहते कुछ।
नहीं इनको नाच के तो बाहर आ जाओ। नहीं मारता वो अंडा कोई बैठी है। आ जाओ बाहर। ये देख ये मेरे ख्याल से इसने एक अंडा तोड़ दिया। ये देखे पर बाकी अंडे ठीक है इसके। इसको बंद ही कर देते। इनको छोड़ दो। मम्मी की छोटे भाई बैठ के टीवी आ गया। हाँ ये देखो उड़ के गए नहीं कहीं। ये सारे इधर ही है देख। पीछे मुर्गा पीछे भी काटा। ये देखे घास वगैरह ले जाए मैं। ये रैबिट को डालते हैं। ये देखे ये देखे खाना शुरू कर दिया घास में। ये छिलके वगैरह इन मुर्गे को डाल देते हैं। ये देखे दोबारा अपने केज में चले गए। ये देखिए अंडे भी रखे गए हैं। ये इस वाली मुर्गी को बैठाएंगे पूरा। ये देखिए खुद ही बैठ जाएगी ऊपर। ये देखिए बिल्कुल आराम से बैठ गए ऊपर अंडे देख के। ये देखे आराम से बैठ गई तो खुद ही अंडे सही कर लेगी बाद में।
अब केज बंद कर देते इसका। इनको रोटी वगैरह डाल दी मैंने। देखिए बाकी सारे अंदर चले गए चूजे। कबूतरों के भी अभी तक बच्चे निकले नहीं है देख। इस मुर्गी ने फ़ौरन बहाना शुरू कर दिया इनको। ये देखिए इसको मुर्गी को बंद ही कर देते हैं। ये देखिए अब खुद ही इधर बैठ जाएगी। इनको खोल देते हैं इधर। ये देखें अपनी आज़ादी इंजॉय कर रही है देखें। ये थोड़ा सा दाना वगैरह है इनको डाल देते हैं। ये देख सारे उधर जाए जा रहे। ये देखा दाना वगैरह खाना शुरू कर दिया। ये देखें ये देखिए इधर मुर्गी बैठ चुकी है अपने अंडों पे। ये देखिए एक दूसरे को मारने लगे ये था। ये देखे रैबिट के लिए घास लाया हूँ मैं। थोड़ा सा मुर्गियों को भी डाल देता हूँ।
ये देखिए एक इधर बैठा रहा है। कबूतरों को भी बंद कर देते। ये देखिए चले गए। चले अब इनको छोड़ देते। ये देखिए मुर्गी अंडों में बैठ के, इसको भी उठाते हैं बस। ये देखिए इधर आ गया। ये देखिए पूरी धूम उतर गई इसकी। ये रोटी वगैरह डाली थी मैंने, वो खा रहे हैं। थोड़ी सी और डाल देते हैं। ये देखिए फिर पता नहीं कहाँ भागी जा रहा है। ये देखिए मुर्गे इनके कबूतरों के केज में चले गए। इनके अंडे वगैरह ना तोड़ दे। इसको भी बंद ही कर देते। ये देख इसको भी दोबारा अंडों में बिठा देते हैं। अभी भूख लगी है इसको। ये देखिए गाइस, हम मोरों के अंडे लेके आए हैं और इस मुर्गी के नीचे रखेंगे हम। ऐसे तो नहीं होता है। ये देखिए
एक ये एक ये टूट गया, ये देखें। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ये तो खराब हो गया, ये देख। आज पता नहीं क्यों में आ रही है हमें। इसके नीचे कर देते हैं, ये देख। पहले भी इसके नीचे काफ़ी ज़्यादा अंडे पड़े, ये देख। मुर्गे को भी खोल देते हैं। इनको भी खोल देते हैं। इनको भी खोल ही देते हैं। तो उससे दाना वगैरह डाल देते हैं। कबूतर ने शुरू कर दिया खाना, बाकी इधर खा नहीं रहे। ये मुर्गी भी उठ गई। ये दाना वगैरह खा के ना दोबारा बैठ जाएगी ऊपर। ये देख, हमारे तोते भी आन के बैठ चुके हैं। ये देख, ये सारी मिट्टी खुश्क हो चुकी है। अब उठा के देखते हैं मुर्गी को बैठती कि नहीं। कबूतरों के साथ लड़ाई तो नहीं करती। ये देख, इसको इस पिंजरे में डाल देता हूँ। ये देख, कबूतर मार रहा है इसको। इसके ये 3 अंडे भी रख देता हूँ। ये देखिए कैसे मारा। ये देखिए 3 ही अंडे, तीनों अंडे रख दिए मैंने। मुझे लगता है बैठ जाएगी। ये देखिए, बैठ गई है। देखिए फौरन बैठ गई अंडे देख के। ये देखिए, ये भी अंडों पे बैठी हुई है। इसको बाहर छोड़ देते हैं। ये देखिए, इसको बाहर छोड़ देते हैं। वो ये देखिए, मुर्गी बैठ गई सारे अंडों। इसके नीचे ये सारे अंडे रखेंगे हम। ये देखिए,
ये अंडे अब इस मुर्गी के नीचे रखेंगे। ये देखिए आराम से बैठी हुई है। देखिए ये देखें, मुझे लगता है ये लड़ाई करेंगे दोनों। ये देखें, मुर्गी को इधर बैठा देते हैं हम। ये देख, फिर लड़ाई करने की कोशिश करेंगे। वो देख, फिर उसने अटैक किया। देख ये वाले अंडे इधर ही रख देते हैं, इधर ही मुर्गी को बैठा देंगे। ये देखिए अंडे वगैरह रख दिए मैंने, 11 अंडे रखे। ये देखिए, आप इस वाले पिंजरे में उठा देंगे हम, माने ये मुर्गी कबूतरों को मार देगी। ये देखो, ये तोते हमारे ऊपर ही बैठे हुए। ये देखे भी, उनको ये रोटी वगैरह डाल देता है। हम इधर मिट्टी में खेलना शुरू कर दिया। ये देखिए, इनको भी खोल देते हैं। इस वाली मुर्गी को भी खोल देते हैं। ये देखिए, सारे ही आ गए। ये देख, ये देखिए, अब देखते हैं बैठती है कि नहीं। मुझे लग रहा है बैठ जाएगी इधर। देखा, बैठ गई है। इसकी तो एक आंख भी खराब हो गई है। देखिए, देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। इन मुर्गियों को भी खोल देता है पहले। ये देख, इसके साथ ये हमारी मुर्गी भी कुर्क हो गई है। देखिए, ये देखिए अंडों में बैठी हुई है। ये देखिए, ये अंडे उठा देते हैं। ये देखिए, अभी तक बैठी हुई है।
ये देख, इसके अंदर ही खाना शुरू कर दिया देख। पहले पानी गिरा देता हूँ। अब ये रोटी डाल देता हूँ। खाना स्टार्ट कर दिया देखिए। ये एक चूज़े ने अपनी पट्टी सारी उतार ली है देख। वो देखे एक नीचे उड़ गई है देख। हमने आज कबूतरों को बाहर छोड़ा। ये देखिए ये देख, इनको बुलाया ही खुद ही आ गई है। अभी तक इनके बच्चे वगैरह नहीं निकले। ये देखिए अभी अंडे ही पड़ रहे हैं। ये देखिए 2। ये देख। ये देखें, अब तो उसको दाना वगैरह भी डाल देते हैं उनको। ये देखें, इधर रख के डाल देता हूँ। खाना शुरू कर दिया देख। तो उसे इधर भी डाल देता हूँ, मुर्गे भी खा लेंगे। ये देखे फिर अंदर जाने की कोशिश कर रही है देखे। ये अंडे वगैरह रखता हूँ, देखते दोबारा बैठते कि नहीं अंडों पे। ये तीसरा अंडा भी रख देता हूँ। ये देखा बाजरा खाना शुरू कर दे। ये देखा बैठा के शुरू, देखते बैठते कि नहीं अंडों में। मुझे लगता है बैठ जाएगी। बैठ गई है देखे, फौरन बैठ गई है देखे सारे अंडों में। ये रोटी छोड़ दी इन खानी, ये दाना खाई जा रही है। ये भी अपने पिंजरे में जाने की कोशिश कर रही है देख। इनका पिंजरा भी खोल दिया देख। ये भी अंदर चले जाएंगे वो देख। ये चल गया,
ये भी चल गया, अब खुद ही अंडों पे बैठ जाएंगे। ये अभी तक उठी ही है देख। तो दाना वगैरह खाओ जाओ। दाना तो बिल्कुल ख़त्म कर दिया हूँ, और डाल देता हूँ। ये बाकी के भी इधर डाल देता हूँ। ये देख, इसने ज़मीन से खाना शुरू कर दिया इस तोते ने। ये देख, ये देखे गाइस, हमारे रिचकोट ने ना आज अंडा दे दिए। देख, ये परा अंडा ये दिया अभी इसमें। ये बाकी के अंडे उठा लेते हैं इधर। इनको भी छोड़ देते हैं। इनके अंडे भी उठा लेते हैं। एक वो भी बड़ा अंडा, एक इधर भी बड़ा अंडा है। ये देखे, फिर उधर जाके बैठ गई। ये देख, ये देख, अंडा निकालने की कोशिश करते हैं हम। ये देख, ये आ गया। देख, काफी बड़ा अंडा। ये देख, ये दाना वगैरह डाला था मैं इनको, वही खा रही है। देख, ये गेट बंद कर देते हैं। और फिर काफ़ी ज़्यादा अंडे इकट्ठे हो गए हमारे पास। ये देख, ये देख, अब तो पैरट को पानी वगैरह डाल दे तुम। अभी तक दोबारा अंडे नहीं दिए ना।
हमारे कबूतरों को पहले सारे अंडे खराब हो गए थे। ये देखो, ये सारे रैबिट ही खाई जा रहे हैं। इसमें भी डाल देते हैं थोड़ा सा। इधर रख देता हूँ। इधर आन के बैठा, ये देख। अब पकड़ने की कोशिश करते हैं इसको। हाथ तो जा नहीं रहा उधर। इधर तो सीढ़ी लगानी पड़ेगी। ये देखिए, सीढ़ी लगा ली मैंने। अब इसको जाके पकड़ते हैं। ये देखिए, इधर मैं मोबाइल पे आगे बैठ गया, वो उठ के चल गया वो। ये देखे बैठ, ये पकड़ा गया यार। ये देखा, पकड़ भी लिया हमने। ये देखा, पकड़ भी लिया हमने। देखिए फिर उठ गया। ये देख, वो जाके बैठ गया। अब इधर से कैसे उतारे इसको? वो गिर गया। ये देख, ये फिर इधर ही आन के बैठ गया। देख, ये देखे नीचे। ये देख, अब इसको फिर तरीके से पकड़ना पड़ेगा। ये देख, अब ना उठना। ये देख, इनको मैंने बाहर छोड़ा। ये देख, बाकी की मुर्गी ये देख, इधर घूम फिर रही है। ये देख, फिर मैंने इसको इधर ही बिठा दिया कि आज़ाद हो जाइए। ये देख, ये नार खा लो। ये देख, ये देखे वापस आ गए। अब इनके अंडे वगैरह उठा लेते हैं। ये देख, ये क्या है पर
ये देखिए मुर्गा कहाँ बैठा है।